ओ भाई इधर आ, ये देख ये कैसी ट्रेन है। ओ भाई तू देखते ही रही हो, मैं तो ट्रेन चलाने जा रहा हूँ। ओ भाई तू पागल है क्या, दिक्कत हो जाएगी। ओ भाई कितनी मस्त ट्रेन है। अबे तू पागल है क्या, ट्रेन चल पड़ेगी, नीचे आ जा। अरे तू पागल ही है, बिना कोयले के कैसे चलेगी ट्रेन। हाँ बात तो तू ठीक कह रहा है। आजा तू भी आजा, अंदर मजा आएगा। चल मैं भी आता हूँ। वो एक काम करते हैं, मैं यहाँ बैठ के ट्रेन चलाता हूँ, तू वहाँ बैठ के ट्रेन चला। ना ना भाई मैं रिस्क नहीं लेता, मैं तो यहीं बैठा हूँ। अरे यार तू डरता ही बहुत है। अबे ट्रेन तो चल पड़ी। अबे मैं तेरे को बोल रहा था ना पंगे मत ले, अब फटाफट रोक यार इसको। अब ये ट्रेन तो तभी रुकेगी जब ये लोग नीचे सब्सक्राइब वाला बटन